भाई वहाँ पे मैं बताऊं सबसे ज्यादा तो ट्रक वाले कमाते हैं। भाई ट्रक वालों का बताओ। यूएस कनाडा दोनों में सिमिलर सीन है। सिमिलर सी सीन है भाई, वहां पे होता है पर माइल के हिसाब से कमाता है बंदा, कि 70 सेंट्स पर माइल मिलेगा उसको। ठीक है, तो लगभग ट्रक वाले वहां पे जो कमाते हैं, जो ओवर टाइम कर रहे हैं, थोड़ा इलीगल भी चलाते हैं, वो उनके ट्रक में ना एक डिवाइस लगा होता है, उसमें आपको आईडी लॉगिन करनी होती है। आप 8 घंटे तक चलाओ, 2 घंटे का रेस्ट लो, फिर 2 घंटे चला सकते हो, 10 घंटे तक लीगल है। वो क्या करेंगे, ट्रक वाला जो मालिक है वो बैठा है अपने घर पे, उसकी आईडी डाल के चलाने लग जाएंगे ट्रक, तो 16 घंटे चला लेंगे। तो ऐसे करते करते वो महीने का भाई 15 से 17 लाख रुपए आराम से कमा लेते हैं यूएस में ट्रक वाले। वाह।